क्या होगा अगर आप बोलना पूरी तरह बंद कर दें? पहला दिन सब आसान लगता है, बस इशारे, टाइप करना, सिर हिलाना, बातें छोटी हो जाती हैं। दूसरे दिन तक लोग नोटिस करते हैं, सब ठीक है, आप मुस्कुरा देते हो, जवाब नहीं देते, थोड़ा अजीब लगता है। करीब 5 दिन बाद अपनी ही आवाज दूर लगती है, जैसे किसी और की हो। गला साफ करते हो पर कुछ निकलता नहीं। दूसरा हफ्ता आप लोगों से बचने लगते हो, न बोलना आसान लगने लगता है, सन्नाटा आरामदायक हो जाता है। कुछ दिन बाद ख्याल भी शांत होने लगते हैं, दिमाग में शब्द कम, बस तस्वीरें, छोटे टुकड़े। 20 दिन तक आप अपनी आवाज भूलने लगते हो, हंसी भी धीमी लगती है। 30वां दिन आप बोलने की कोशिश करते हो, गला कस जाता है, पहला शब्द अजीब और भारी, और उसी पल समझ आता है सन्नाटा सिर्फ आवाज नहीं ले गया, इसने धीरे धीरे सोचने का तरीका बदल दिया।